तो गंध को सूंघने का कार्य हमारी नाक द्वारा होता है, लेकिन जुकाम हो जाने पर हमें गंध क्यों नहीं आती, चलिए आज जानते हैं। जब हम किसी गंध को सूंघते हैं तो हमारी नाक में जो नर्व्स है उसके माध्यम से सूचना हमारे ब्रेन में पहुंचती है, जिससे हमें गंध की जानकारी मिल पाती है। परंतु जुकाम होने पर संदेश पहुंचाने वाली नर्व्स के एंड में म्यूकस जमा हो जाने के कारण एक नर्व्स का एंड बंद हो जाता है, जिससे गंध की जानकारी हमारी ब्रेन को नहीं पहुँच पाती है। इसी कारण हमें जुकाम हो जाने पर हमारी नाक से गंध का अनुभव होना बंद हो जाता है। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।